फीटल डॉपलर। इस मशीन के बारे में आज हम बात करते हैं। ये एक ऐसी डिवाइस जिसमें हम अगर गर्भवती महिला के पेट में पल रहे बच्चे के हार्ट रेट के बारे में पता लगाते हैं, जिससे कि हमको एक आइडिया मिल सकता है कि उसका हार्ट रेट कैसा चल रहा है। ये मशीन आपको गाइनों के जो भी डॉक्टर हैं उनके ओपीडी में नॉर्मली मिल जाएगा। इस डिवाइस से आप एक नॉर्मल फीटल का हार्ट रेट बता सकते हैं। नॉर्मल फीटल का हार्ट रेट हो सकता है 110 से लेकर 160। इस डिवाइस में आपको स्पीकर मिल जाएगा और डिस्प्ले, दोनों के माध्यम से आप हार्ट रेट के बारे में जान सकते हैं। इसे माँ के पेट पर लगाने से पहले टॉपिकल यूज कर लेना एक अच्छी बात होती है, जिससे कि ज़्यादा बेहतरीन पता चल सके, मोशन हो सके डिवाइस की। इसके सेफ्टी के बारे में जान लीजिए तो इसमें आपको किसी प्रकार का रेडिएशन या हार्मफुल कोई भी चीज़ें नहीं मिलती है। निश्चिंत रहे, इससे कोई भी तकलीफ नहीं होने वाली है। इसके कुछ डिसएडवांटेज है, जैसे कि ये 12 वीक से पहले के बच्चे के बारे में पता नहीं लगा सकता। थैंक यू सो मच।